जी अफताम भाई, ये है राह की ब्रीडर फीमेल है, ठीक है। ये है 5.5 साल की IC है, हैंडम भी है, जिसने ब्रीड लेनी है वो ब्रीड भी ले सकता है, ठीक है। आई रिंग आप पहले दिखा दें, हाँ जी नेल टेल सब कुछ ओके है, टेल दिखाएं। माशाल्लाह। ये आपको सिर्फ बातें भी करती है ये? बस सीटियां भी मारी है, करना शुरू हुई है यानी कि। अच्छा अच्छा। ये आपको सिर्फ 29,000 रुपए की फाइनल मिल जाएगी, पूरे की 29,000 रुपए की। 29,000 रुपए की फाइनल मिल जाएगी। हाँ एज जी। कितनी बताई आपने इनकी? 5.5 साल। 5.5 साल। हाँ जी। ठीक हो गया।